बार बार होने वाली सूखी खांसी से परेशान हैं, तो आपके लिए है डिलीटस डी सिरप, ड्राई कॉफ के लिए एक असरदार दवा। इसमें मौजूद है डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन, जो दिमाग में खांसी के सेंटर को दबाकर खांसी रोकता है। क्लोरफेनिरामाइन, जो एलर्जी, छींक और नाक बहने से आराम देता है। इसका इस्तेमाल सूखी खांसी, एलर्जिक कफ और गले की इरिटेशन में किया जाता है। लेकिन याद रखें, इसे बच्चों, प्रेग्नेंट महिलाओं और बिना डॉक्टर की सलाह के इस्तेमाल न करें। सही डोज हमेशा डॉक्टर से कंफर्म करें। डेलीटस डी सिरप। अब खांसी को कहिए बाय बाय।